बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल चाल है? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो क्राउन CR70 पर है। आज की वीडियो में हम इस बाइक का रिव्यू करेंगे और इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन और इसके अंदर कंपनी आप लोगों को क्या क्या स्पेक्स दे रही है इसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा और इसकी अमेजिंग प्राइस के बारे में आपको बताऊंगा। तो चलें दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मुझे हमाद कहते हैं और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इजी टेक इन्फो। दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। दोस्तों, इस बाइक को देखा जाए तो आपको ये एक मुकम्मल परफेक्ट और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की बाइक नज़र आती है। क्राउन कंपनी जो है ये चाइनीज़ बाइक बनाने में इसका एक बहुत ही अच्छा मेयार है। इसके अंदर दोस्तों आप लोगों को CD70 वाली तकरीबन आलमोस्ट तमाम ही चीज़ें मिल जाती हैं। इसके फर्दन दोस्तों मैं आपको इसकी तमाम चीज़ें दिखाता हूँ। मीटर से शुरू करता हूँ। तो सबसे पहले अगर आप इसका मीटर देखते हैं तो मीटर इसका काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को खूबसूरत मिलता है। डायल देखें, स्पीडोमीटर मिल जाता है, न्यूट्रल की लाइट मिलती है, इंडिकेशन की लाइट मिल जाती है। की दोस्तों अगर आप देखें तो इसकी की CD70 की तरह छोटी नहीं है, काफ़ी बड़ी यहाँ पर की मिल जाती है। मीटर की जो क्वालिटी है वो काफ़ी बेहतर मिलती है, अच्छी मिल जाती है यहाँ पर। और इसके बाद अगर आप हैंडल का दोस्तों पोस्टर इसका देखते हैं ना, हैंडल का पोस्टर काफ़ी बेहतरीन किस्म का यहाँ पर मिलता है। राइट साइड वाली असम्बली देखें तो CD70 की तरह सादी असम्बली है, लेकिन जहाँ पर आप लोगों को किल स्विच की ऑप्शन भी नहीं मिलती, लेकिन सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन मिल जाती है। ये रेड कलर वाला बटन जो है ये सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन का बटन है। इसके बाद अगर लेफ़्ट साइड वाली दोस्तों आप असम्बली देखते हैं ना, तो वही ऑप्शन हैं जो तमाम बाइक्स के अंदर आप लोगों को मिलती हैं। हाई एंड लो बीम का बटन मिलता है, हेडलाइट ऑन ऑफ का बटन मिलता है, टर्न इंडिकेटर का बटन है और हॉर्न का बटन है और क्लच की प्लेसिंग मिल जाती है। इसके बाद अगर फ्रंट साइड पर दोस्तों आपको मैं इसका हेडलाइट दिखाऊं तो हेडलाइट इसकी काफ़ी अमेजिंग है, खूबसूरत है। डिफरेंट किस्म की हेडलाइट यहाँ पर मिलती है। हेडलाइट का जो कड़ा है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा मोटा मिल जाता है, अच्छी क्वालिटी है। क्वालिटी वाइज अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर ये ब्राइटन जो है ना प्लास्टिक मिलता है, चमक वाला प्लास्टिक है, अच्छा लगता है, खूबसूरत है। हेलोजन बल्ब दोस्तों यहाँ पर इंस्टॉल्ड मिलता है और लाइट जो है वो चौरस शेप में नहीं है, डिफरेंट किस्म की शेप है। इसके बाद अगर आप हॉर्न की प्लेसिंग देखें तो दोस्तों यहाँ पर आप इसकी हॉर्न की प्लेसिंग देख सकते हैं। क्राउन का दोस्तों एम्बलम भी यहाँ पर आप लोगों को मिल जाता है। और शॉक्स की बात करें तो टेलीस्कोपिक ऑयल डंप वाले शॉक्स यहाँ पर आप लोगों को इस्तेमाल करने को मिल जाते हैं। और फेंडर की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पर जो फेंडर मिल रहा है ये मेटल के अंदर मिल रहा है। मेटल की क्वालिटी एज सच होंडा CD70 की तरह की तो नहीं है, लेकिन फिर भी मेटल की क्वालिटी यहाँ पर अच्छी मिल जाती है। इसके बाद अगर मैं आपको दोस्तों इसका व्हील दिखाऊं तो 2.25x17 का यहाँ पर व्हील मिल जाता है। और व्हील जो है ये अलाय व्हील के अंदर है। अलाय व्हील की क्वालिटी दोस्तों अगर मैं आपको दिखाऊं तो अलाय व्हील की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेहतर और अच्छी मिल जाती है। लॉन्ग लाइफ सर्विस का दोस्तों यहाँ पर टायर आप लोगों को मिल जाता है। हब दिखाऊं तो हब का पेंट की क्वालिटी दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह की मिल रही है, अच्छी क्वालिटी है, नॉर्मल नहीं है बल्कि बेहतरीन है। इसके बाद अगर दूसरी साइड से दोस्तों आप लोगों को हब में इसका दिखाऊं तो इसका हब जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मिल जाता है। इसके बाद सबसे जो अमेजिंग चीज़ है इसकी टैंकी आ जाती है। तकरीबन दोस्तों 8 लीटर की यहाँ पर टैंकी आप लोगों को मिलती है। टैंकी के ऊपर क्राउन का दोस्तों यहाँ पर लेबल मिल जाता है, ब्रांडिंग मिल जाती है और CR की ब्रांडिंग मिल जाती है। ब्लैक कलर के साथ ग्रीन कलर का कम्बिनेशन दिया गया है और ग्रे कलर की लाइनिंग यहाँ पर मिल जाती है और डिज़ाइन भी मिल जाता है। दोस्तों ये 2025 मॉडल है। अगर मैं आपको इसका टापा दिखाऊं तो टापे के ऊपर सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन जो है वो मौजूद है। बताया गया है कि ये बाइक सेल्फ स्टार है। CR70 की ब्रांडिंग भी यहाँ पर मिल जाती है। टापा आप देख सकते हैं दोस्तों ये की वाला टापा है, यहाँ पर आप चाबी लगा के इसको लॉक भी कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों आपको अगर मैं इसका इंजन दिखाऊं तो इंजन जो है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। ऑलरेडी दोस्तों अगर आप लोग प्राइडर यूज़ करते हैं तो प्राइडर के यहाँ 78cc बल्कि 98cc डिस्प्लेसमेंट का दोस्तों हेड मिलता है। तो यहाँ पर जो आप लोगों को हेड मिल रहा है ये 78 सेंटीमीटर का हेड मिल रहा है। और हेड की क्वालिटी दोस्तों यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बेहतर मिल जाती है। आप लोग
यहाँ पर इसका जो कारपेटर है वो भी देख सकते हैं, बिल्कुल सेम CD70 वाला कारपेटर यहाँ पर मिल जाता है। इसके बाद एक ऑप्शन जहाँ पर सेल्फ स्टार्ट की भी यहाँ पर मिल जाती है। और इसके बाद क्राउन की दोस्तों, अगर आप इसका टापा देखते हैं ना इंजन का, तो CDI की यहाँ पर आपको क्राउन लिखा हुआ है। क्राउन की जो है ना दोस्तों ब्रांडिंग यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसके बाद इंजन के साथ दोस्तों 4 स्पीड की ट्रांसमिशन यहाँ पर मिल जाती है। किक आपको मैं दिखाता हूँ कि इसकी काफ़ी ज़्यादा बेहतर यहाँ पर मिल जाती है। इसके बाद दोस्तों अगर मैं सीटिंग कैपेसिटी की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोगों को बिल्कुल CD70 वाली सीट यहाँ पर मिल जाती है। सीट के अंदर ऊपर वाली साइड पे पीछे बम्प आ जाता है और यहाँ पर हल्का सा कर्व है, पैटर्न वाला यहाँ पर डिज़ाइन दिया गया है। और अगर मैं इसकी कंफर्ट लेवल की बात करूँ तो दोस्तों बिल्कुल सेम होंडा CD70 वाला ही कंफर्ट यहाँ पर मिलता है। ये हार्ड है, सख्त है सीट जहाँ पर आप लोगों को मिल जाती है। 2 से 3% दोस्तों आप लोग बआसानी इसके ऊपर बैठ सकते हैं। और इसके बाद अगर मैं आपको इसका बैक पोस्टर दोस्तों दिखाऊं तो बैक पोस्टर से आप लोग देख सकते हैं, इसका कैरियर देख सकते हैं। कैरियर जो है ना, कैरियर की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बेहतर मिल जाती है। और इसके बाद बैक पर अगर मैं इसकी टेल लाइट दोस्तों दिखाऊं तो टेल लाइट जो है वो भी बिल्कुल सेम CD70 वाली यहाँ पर आप लोगों को मिलती है। क्राउन की ब्रांडिंग यहाँ पर मिल जाती है। और बैक जो फेंडर है दोस्तों इसका, वो मेटल के अंदर आप लोगों को मिलता है। और इसके बाद इसके जो इंडिकेटर्स हैं वो मैं दिखाऊं तो दोस्तों फ्लेक्सिबल इंडिकेटर हैं, लेकिन होंडा CD70 से ज़्यादा फ्लेक्सिबल है। इसके बाद दोस्तों अगर मैं आपको इसका चैन कवर दिखाऊं तो चैन कवर मेटल के अंदर मिलता है। बिल्कुल CD70 वाला चैन कवर यहाँ पर इस्तेमाल करने को मिलता है। और इसके बाद अगर मैं आपको इसकी बैक सस्पेंशन दिखाऊं, स्विंग आर्म एडजस्टेबल शॉक्स मिलते हैं इसके दोस्तों। यहाँ पर ये एडजस्टेबल शॉक्स हैं, आप इनको हार्ड एंड सॉफ्ट यहाँ से कर सकते हैं। इसके अंदर 5 स्टेप्स होते हैं, लो करें और हाई करें तो ये दोस्तों 5 स्टेप्स के ज़रिए आप इसको हार्ड एंड सॉफ्ट कर सकते हैं। कलरिंग के अंदर है, इसके ऊपर कलर जो है ना यहाँ पर मिल जाता है। और इसके बाद इंजन की दोस्तों अगर मैं आपको इसकी क्वालिटी दिखाऊं तो इंजन की जो क्वालिटी है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों। तापा जो है वो इसका ब्लैक कलर के अंदर मिल जाता है, खूबसूरत लग रहा है। और इसके बाद हेड की क्वालिटी भी दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह की मिल रही है। कारपेटर दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह का मिल रहा है। और इसके बाद दोस्तों 4 स्पीड गियर ट्रांसमिशन है, चारों गियर इसके आगे की तरफ लगते हैं। दोस्तों अगर पेट्रोल एवरेज की बात करें CR70 की, तो पेट्रोल एवरेज के हवाले से ये बाइक मिनिमम जो है 45 किलोमीटर पर लीटर की फ्यूल एवरेज देने की सलाहियत रखती है और मैक्सिमम 55 किलोमीटर पर लीटर की फ्यूल एवरेज देने की सलाहियत रखती है। इसके बाद अगर कंफर्ट लेवल के बारे में बात करें तो होंडा CD70 का कंफर्ट लेवल और CR70 का कंफर्ट लेवल तकरीबन आलमोस्ट एक ही जैसा निकल कर आता है। इसके बाद अगर होंडा CD70 से इस बाइक का कंपेयर करें और पार्ट्स अवेलेबिलिटी के हवाले से बात करें और पार्ट्स ड्यूरेबिलिटी के हवाले से बात करें तो दोस्तों उस हिसाब से होंडा CD70 जो है वो, क्योंकि एक ब्रांड है और ब्रांड की हमेशा जो है वो ब्रांड कैसे बनता है वो ऐसे ही बनता है कि उसकी अवेलेबिलिटी, पार्ट्स अवेलेबिलिटी और हर चीज़ जो है वो कंप्लीट होती है। उस हिसाब से अगर आप देखें तो फिर होंडा CD70 जो है वो ऊपर निकल कर आता है। और इसके बाद अगर मैं दोस्तों आपको इसकी प्राइस बताऊं तो इसकी प्राइस जो है वो बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। ये जो अलाई व्हील वाला मॉडल है ये आप लोगों को दोस्तों 1,40,000 रुपये का मिलता है। और इसके अंदर 2 कलर आते हैं, एक ये ब्लैक कलर है और एक ये दोस्तों रेड कलर है। इसके बाद जो मॉडल दोस्तों दूसरा स्पोक रिम वाला है वो यहाँ पर खड़ा है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये वाला, ये स्पोक रिम वाला मॉडल है दोस्तों, ये 1,30,000 रुपये का आप लोगों को मिल जाता है। तो दोस्तों ये है मेरी आज की वीडियो। मुझे उम्मीद है आज की वीडियो से आपको फ़ायदा ज़रूर पहुंचा होगा। आज तक के लिए इतना ही। अस्सलाम वालेकुम।